हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे YouTube के इलेक्ट्रिक कॉर्नर चैनल में। दोस्तों, आज हमारे पास एक ये सिंगल कार फुली एसएमडी कंपोनेंट यूज्ड, पूरे जो इसके कंपोनेंट है ज़्यादातर एसएमडी में यूज़ किए गए हैं और इस एम्पियर इसकी मशीन का 225 एम्पियर का ये वेल्डिंग मशीन है। MMA 225 एम्पियर। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले तो इस मशीन के बारे में थोड़ा डिटेल में समझना पड़ेगा, तभी जाके हम इसकी प्रॉब्लम को निकाल पाएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, ये दो IGBT, एक यहाँ लगा है एक यहाँ लगा है, दो IGBT बेस पर बनी हुई वेल्डिंग मशीन है और यहाँ पर इसके दो डायोड लगे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद इसका जो ये वाला सेक्शन है ये SMPS पावर सप्लाई का सेक्शन है और ये दो फिल्टर कैपेसिटर लगे हुए हैं जो कि रेक्टिफायर से होके 330 वोल्ट DC बना रहे हैं। SMPS सप्लाई के बाद यहाँ पर 1524 की एक सप्लाई बन रही है जो कि कंट्रोल सेक्शन और फैन रिले वगैरह को चला रही है। ठीक है दोस्तों, इसकी प्रॉब्लम को समझने के लिए जब हम इसे सीरीज बल्ब यानी सीरीज की जो सप्लाई होती है उससे कनेक्ट करते हैं तो ये मशीन कुछ इस तरह से बता रही है। देखिए, इसको हम अब सीरीज से कनेक्ट कर रहे हैं और जब इसका ये बटन ऑन कर रहे हैं तो ये एक डेड कंडीशन है, ना इसका डिस्प्ले आ रहा है ना फैन चल रहा है। तो इस कंडीशन में क्या है दोस्तों, सबसे पहले हमें इसके 330 वोल्टेज को नापना है जो कि यहाँ पे कैपेसिटर में बनेंगे। तो उसको देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसका जो 330 वोल्ट बनता है वो इन दो कैपेसिटर के बीच में बनेगा। एक कैपेसिटर ये लगा है, एक ये लगा है। तो यहां पे हम रख के चेक कर लेते हैं। तो 280 वोल्ट अभी मैंने इसका स्विच ऑफ किया है तो ये चार्ज हो चुका है, यानी यहां पर वोल्टेज फुल बन रहा है। इसके बाद यहां की जो एक SMPS सप्लाई है ये है उसके फैन का जैक। तो यहां पे 24 वोल्ट बनना चाहिए, लेकिन यहां पर बन रहा है 2 से 2.5 वोल्ट। 2 से 2.5 वोल्ट यहां पर बन रहा है। इसमें कुछ बातें समझने की है। ये 2.5 वोल्ट बन रहे हैं, ये 2.5 वोल्ट कहाँ से बन रहे हैं, ये कुछ बातें समझने की है जो हम डिटेल में समझेंगे। लेकिन हो सकता है कि ये जो 24 वोल्ट और 15 वोल्ट की सप्लाई आगे जा रही है तो वहां पे भी कुछ खराबी हो। तो आगे और पीछे दोनों तरफ हमें चेक करना है। पीछे एक फैन लगा हुआ है, हो सकता है फैन शॉर्ट हो गया हो तो इसकी सप्लाई डाउन हो गई। एक काम करते हैं, हम इसके फैन के कनेक्शन को निकाल देते हैं। ये इसके फैन की वायर है, इसको हमने निकाल दिया। ठीक है दोस्तों, अब हम फिर से 24 वोल्ट नापेंगे। अगर 24 वोल्ट कंप्लीटली आ रहे हैं तो ये समझ लेंगे कि फैन हमारा खराब हो चुका है। देखते हैं। तो दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है, 24 वोल्ट तो अभी भी नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों, अब क्या करना है, इसका सीधा जो फॉल्ट है हमें ये समझ में आ रहा है कि मशीन डेड कंडीशन में है। तो इसका जो इधर SMPS पावर सेक्शन है वो डेड हो चुका है, खराब हो चुका है। अब ये जो SMPS पावर सेक्शन है उसको समझने के लिए हम डिटेल से ब्लॉक डायग्राम और इसमें एक IC लगी हुई है LNK 626, उसकी मदद से इस SMPS पावर सप्लाई को समझेंगे। ब्लॉक डायग्राम हम सिंगल कार्ड IGBT मशीन का पूरा ब्लॉक डायग्राम समझाएंगे और इसके बाद यहाँ पर जो 626 IC लगी हुई है उसके बारे में समझेंगे कि इसका फंक्शन यहाँ पर क्या काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों, जब कभी ये SMPS पावर सप्लाई खराब होती है तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक बाईपास सेक्शन तो बनाया ही हुआ है।
ये आप सब लोगों को मालूम है कि यहाँ से 330 वोल्ट देना है और ये 24 वोल्ट और 15 वोल्ट लेके इस मशीन को हम अभी 10 मिनट के अंदर चालू कर सकते हैं। ये हो गया एक बाईपास सेक्शन। कई लोग होते हैं जो कहते हैं कि इसी को बनाना है, तो उनके लिए आज ये वीडियो बन रहा है। हम इसको बनाएंगे। अगर बाय द वे कोई कंपोनेंट, कोई आईसी नहीं मिलती है मार्केट में, तो फिर हमें 15-24 की सप्लाई यूज करके इस मशीन को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके लिए तो ये हो गया 3 कार्ड की मशीन के लिए, 3 कार्ड की वेल्डिंग मशीन के लिए भी हमने इस एसएमपीएस सप्लाई के लिए एक ऊपर से वीडियो बनाया हुआ है ऑलरेडी, जो हमारी लिस्ट में है, चैनल में है, आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा उसकी। और अगर बाय द वे ये नहीं बनता है तो इसके लिए भी हमने ये बनाया हुआ है कि आप डायरेक्ट इसको लगा के, बाईपास सेक्शन है ये, 24 वोल्ट लगा के इसको ओके कर सकते हैं। आगे चलते हैं। तो अभी जो करेंटली सिंगल डबल फेस की वेल्डिंग मशीनें चल रही हैं, ये वाली जिसमें ये 5 कार्ड आ रहे हैं, अब इसकी जो ये एसएमपीएस सप्लाई है ये खराब हो जाए, इसके लिए भी हमने एक सप्लाई बनाई हुई है, ये वाली। अब ये देखिए, इसमें ये इस प्लेट में क्या हो रहा है, सिंगल और डबल फेस चल रहा है। ये तो दोनों सिंगल सिंगल चल रही हैं, लेकिन ये वाली जो अब प्लेट आने लगी है इसमें सिंगल डबल फेस चल रहा है। तो इसके लिए हमें इनपुट में ज्यादा वोल्टेज भी देना है और कम भी देना है। जब हम सिंगल में चलाएंगे तो ज्यादा देना है, डबल में चलाएंगे तो कम देना है। डबल में ज्यादा, सिंगल में कम, ठीक है। इसमें देखिए, अब यहाँ पे जो हमारा इनपुट है 380 से 540 वोल्ट हम दे सकते हैं डीसी। एसी में जाएंगे 220 से 380 वोल्ट दे सकते हैं। तो जब यहाँ सिंगल फेज जाए चाहे डबल फेज जाए, यहाँ से आपका आउट जो निकलेगा वो इस प्लेट को चलाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इन सब के लिए बाईपास सेक्शन ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन कई लोग कहते हैं कि हमें उसी को बनाना है, तो उनके लिए आज ये वीडियो हम बना रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, आईजीबीटी वेल्डिंग मशीन के ब्लॉक डायग्राम को समझने के लिए हमने एक ब्लॉक डायग्राम बनाया हुआ है, उसको देखते हैं। ये है आईजीबीटी वेल्डिंग मशीन बेस का ब्लॉक डायग्राम, ठीक है दोस्तों। इसमें देखिए कि सबसे पहले जो हम 220 वोल्ट इनपुट देते हैं वो एक सेक्शन अलग रहता है, जहां से स्विच से होके सप्लाई आपको मशीन में एंटर होती है। उसके बाद उस 220 वोल्ट से रेक्टिफायर और कैपेसिटर का यूज करके 330 वोल्ट डीसी बनाया जाता है, जो कि अपना फिल्टर कैपेसिटर में स्टोर होता है। इस 330 वोल्ट डीसी से 24 और 15 एक एसएमपीएस सप्लाई बन रही है, और उसके बाद 330 डीसी ये आईजीबीटी सेक्शन में भी जाता है। यहां पर 2 आईजीबीटी भी हो सकते हैं और 4 आईजीबीटी भी हो सकते हैं। काम दोनों का सेम रहेगा, बस थोड़ा पावर और एम्पियर बढ़ाने के लिए हम इनको ज्यादा और कम करते हैं, ठीक है। इसके बाद 24 और 15 वोल्ट की सप्लाई, 24 वोल्ट से रिले और फैन का काम हो जाता है, 15 वोल्ट से पोटेंशियोमीटर प्लस कंट्रोल सेक्शन को रन कराया जाता है। कंट्रोल सेक्शन को चलाने के लिए भी हमें 15 वोल्ट की जरूरत होती है। जब कंट्रोल सेक्शन चालू हो जाता है तब हमें जाके ड्राइवर के वोल्टेज मिलते हैं, यानी कि जिसको हम पल्स बोलते हैं। पल्स यानी जो इस तरीके से हमें मिलती है, ठीक है दोस्तों। हाई फ्रीक्वेंसी की एसी, जो कि 50 किलोहर्ट्ज से 100 किलोहर्ट्ज के बीच में भी हो सकती है। वो मशीन बनाने के वाले इंजीनियर के ऊपर डिपेंड रहता है कि किस में कब क्या यूज करना है। अब ड्राइवर का सेक्शन जो है, उसमें ड्राइवर कार्ड या ड्राइवर कंपोनेंट्स लग के आईजीबीटी को फिर ड्राइव दी जाती है ताकि आईजीबीटी चल सकें। उसके बाद आईजीबीटी से जो आउट निकलता है उसमें एक सीटी सेक्शन लगाया जाता है। सीटी सेक्शन में 301 ट्रांसफार्मर या एक एसी की सीटी कॉइल लगी होती है, जिसकी सप्लाई को दूसरे सेक्शन से रेक्टिफायर लगाकर, डायोड लगाकर और डीसी करके फिर से आपका ये जो हरी लाइन जा रही है, फिर से कंट्रोल बोर्ड में सिग्नल दिया जाता है, ताकि यहाँ सब काम अगर सही तरीके से चलता रहता है तो इस कंट्रोल सेक्शन को
यहाँ से सिग्नल मिलता रहता है कि ओके है। जब कभी यहाँ आईजीबीटी में प्रॉब्लम आ जाती है या ड्राइवर में या कहीं प्रॉब्लम आ जाती है तो ये सीटी क्या करता है, यहाँ से यहाँ कंट्रोल को सिग्नल देके मशीन में ओसी लाइट को ओपन कर देता है। ठीक है, अब कंट्रोल सेक्शन के बाद यहाँ से सीटी के बाद डायोड सेक्शन होता है, जो आईजीबीटी के द्वारा हाई वोल्टेज हाई फ्रीक्वेंसी की एसी निकाल के हाई वोल्टेज बनाया जाता है। उसको फिर डायोड डीसी करके कॉइल प्लस आगे बढ़ा के वेल्डिंग में काम आता है। ये हो गया दोस्तों एक ये ब्लॉक डायग्राम आपके सिंगल कार्ड वेल्डिंग मशीन का। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद हम इसके एक जो इसमें आईसी लगी होती है एलेंके 626 पीजी, इसके बारे में समझते हैं। दोस्तों एलेंके 626 एक 7 पिन की आईसी होती है, 7 पिन। ठीक है दोस्तों, इसमें देखिए ये 7 पिन लगे हुए हैं, 1 2 3, 3 नहीं होता है इसमें दोस्तों, सीधा 4 हो जाएगा। 3 वाली पिन इसकी कटी हुई है। इसके बाद 5 6 7 और 8 ये पिनें होती हैं इसकी, टोटल 7 पिनें। ठीक है दोस्तों, इस आईसी में ये एक जो आईसी है एलेंके 626 ये मॉसफेट बेस पावर आईसी है, यानी इस आईसी के अंदर ही जो मॉसफेट काम करता है वो अंदर ही अंदर इसके अंदर कंपोनेंट लगे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, इसके जो पॉइंट्स हैं उनको समझते हैं। तो ये जो चारों पॉइंट होते हैं वो सोर्स पॉइंट होते हैं, यानी कि जो हम इसको जब 330 वोल्ट जो डीसी से ये कनेक्ट होगी तो इसका माइनस पॉइंट सोर्स से कनेक्ट होगा, जो कि चारों कॉमन है और एक आपस में जुड़ी हुई हैं। फर्स्ट पिन जो इसकी होती है वो फीडबैक पॉइंट होती है। सेकेंड पिन जो होती है उसकी बाईपास यानी बीपी पिन कहते हैं इसको। और जो फोर्थ पिन होती है वो ड्रेन होती है। ड्रेन मतलब यहाँ पर जो 330 वोल्ट का प्लस पॉइंट है वो इसके 4 नंबर पॉइंट पे आता है, यानी कि जब कभी भी आप इस आईसी को चेक करेंगे तो इसके 4 नंबर पे 330 वोल्ट हमें मिलना चाहिए। ठीक है, और भी कई सारी चीज़ें रहती हैं। इस आईसी को एक ट्रांसफार्मर के द्वारा चलाया जाता है, यानी देखिए आप इधर जब इसको 330 वोल्ट प्लस देंगे तो रजिस्टरों से होते हुए एक ये इसको क्या बोलेंगे, इसको स्नैपर सर्किट बोलेंगे। एक स्नैपर सर्किट इसमें काम करता है जिसमें कैपेसिटर डायोड और ये सब चीज़ें लगा के हम इनको बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, और फिर जब ये प्राइमरी वाइंडिंग में एंटर करता है, प्राइमरी वाइंडिंग में एंटर करते ही यहाँ से जो इसकी दूसरी निकलेगी वो आके आपकी 4 नंबर पिन में आएगी ड्रेन पे। ये 330 वोल्ट ड्रेन पे भी आने चाहिए, यानी 626 आईसी की जो चौथी नंबर पिन है वो ड्रेन है। पहली नंबर पिन फीडबैक पिन है और बाईपास पिन। बाईपास पिन क्या है, पिन नंबर 2 जो है, पिन नंबर 2 से इंटरनल वोल्टेज आउट करता है। लगभग 6 वोल्ट के करीब ये इंटरनल वोल्टेज आउट होता है, जिसके लिए पिन 2 से एक कैपेसिटर को ग्राउंड कर दिया जाता है जोड़ के। ये इसी के साथ एक इस कैपेसिटर का वैल्यू होता है 105 J100। ये 6 वोल्ट के लिए रहता है और ज़्यादातर ये आपको एसएमडी में ही मिलेगा। ठीक है दोस्तों, इसकी आखिरी पिन जो बचती है वो है फीडबैक। अब ये फीडबैक क्या है इसको समझना दोस्तों। फीडबैक क्या है, जब कभी ये सब सही है, मान लीजिए फीडबैक नहीं है, ये जब कब सब सही है तो आपका वोल्ट 24 वोल्ट नहीं बनेगा। अब हमारी मशीन में भी ऐसी ही प्रॉब्लम है कि 24 वोल्ट नहीं बन रहा है। ये सब सही होने से फीडबैक नहीं है। अभी हम फीडबैक की बात नहीं कर रहे हैं। जब फीडबैक आ जाएगा तो आपका 24 वोल्ट बनने लगेगा, यानी 24 ही नहीं बना रहे हम। किसी मशीन में अगर 20 की जरूरत है, किसी में 10 की जरूरत है, तो वो फीडबैक के ऊपर डिपेंड है कि हमें क्या चाहिए। मैं भी हमारा जो मशीन अभी खराब है उसमें फीडबैक का प्रॉब्लम है, तो हम उसको तो रिपेयर करेंगे ही। इसमें समझ लीजिए फीडबैक में क्या होता है कि वोल्टेज डिवाइडर का रूल मैंने पहले भी आपको समझाया है, मैं पहले वीडियो बना चुका हूं, उसमें वोल्टेज डिवाइडर का रूल है। फीडबैक पिन वोल्टेज डिवाइडर की 2 सर्किट से, देखिए 2 रजिस्टर हैं,
और एक ये पॉइंट है, फिर एक रजिस्टर है। इन तीनों रजिस्टर में ये दो एक तरफ है और ये वाली अकेली एक तरफ है, और फिर जाके ये एक नंबर पिन पे आ रही है, यानी इसको फीडबैक वोल्टेज डिवाइडर रूल के तहत मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो जितना फीडबैक मिलेगा उतना ये काम करेगा, फीडबैक नहीं मिलेगा काम नहीं करेगा। ओके दोस्तों, जब फिर हम इस मशीन को देखते हैं तो आप देखिए यहां पर या तो काम किया गया है किसी के द्वारा, या ये जो तीनों रजिस्टर है बर्न हो चुकी हैं, पूरी तरह से काली पड़ी हैं। तो अब यही इसका ये सेक्शन है जो मैंने आपको समझाया, यही तीन वो रजिस्टर है जो वोल्टेज डिवाइडर के तहत इसकी पहली नंबर पिन यानी फीडबैक में जा रही है। फीडबैक में ये जा रही है, यहां से सोर्स से ये 105 का कैपेसिटर कनेक्टेड है जो कि पिन नंबर 2 पे जा रहा है बाईपास। तीसरा ये जो ड्रेन है इससे ये डी डायोड और इन तीन रजिस्टर और कैपेसिटर के थ्रू यहां पर 330 वोल्ट प्राइमरी वाइंडिंग से जा रहा है, और इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग से यहां से 15-24 आउट हो रहा है, और एक ऑक्सिलरी वाइंडिंग है जिसके द्वारा ही ये तीन रजिस्टर जुड़ी हुई हैं जो फीडबैक का काम कर रही हैं। इसमें कोई भी कपलर वगैरह का यूज नहीं किया गया है, ये सेल्फ रेगुलेटिंग है, इसीलिए इसको ऑक्सिलरी वाइंडिंग से डायरेक्ट कनेक्ट करके और फीडबैक पर चलाया जा रहा है। तो मोस्ट प्रोबेबली इसका फीडबैक का सेक्शन खराब है। यहाँ पर क्या रजिस्टर लगी हुई है हमको तो मालूम है, मेरे को मालूम है, मैं बना सकता हूँ अभी, लेकिन जिन भाइयों को नहीं मालूम पड़ता है ये क्योंकि एसएमडी में है, ज़्यादातर कंपोनेंट एसएमडी में है, रजिस्टर की वैल्यू जल गई, पता नहीं चल रहा है कहाँ से कैसा क्या लगाएं, उन भाइयों के लिए एक मैं यहाँ की टिप्स बताता हूँ, ट्रिक बताता हूँ कि यहाँ पर कैसे क्या कनेक्शन करना है वो मैं समझाऊंगा, और उसके बाद इसको कैसे बनाना है। ठीक है दोस्तों एक बार फिर से हम इसको चालू करके इसके वोल्टेज को भी नाप लेते हैं, अगर बाहर कुछ वोल्टेज आ रहा है तो वो भी हमें पता चलेगा। अब इसको सीरीज में ऑन करते हैं, ये ऑन किया गया है, तो आगे देखेंगे ऐसे ब्लिंकिंग भी हो रही है, यानी कि हमारी सप्लाई तो बन रही है लेकिन कंप्लीटली नहीं बन पा रही है। अब इसके आगे के वोल्टेज चेक करता हूं, जैसे तो ऐसे हो रहा है 1 वोल्ट, फैन के वोल्टेज पे कोई वोल्टेज नहीं अभी बन रहा है। वही 6 पॉइंट कुछ। ठीक है दोस्तों, कुल मिला के इसका फीडबैक सेक्शन अभी वर्क नहीं कर पा रहा है, तो उसके लिए मैं आपको टिप्स देता हूं। अभी इसको बंद कर देते हैं। तो दोस्तों इसको रिपेयरिंग करने के लिए इसके फीडबैक को यहाँ जो फीडबैक की रजिस्टर हैं उनका हमें वैल्यू नहीं मालूम है, तो अब यहाँ पर देखिए ये वाला एरिया जो है इसका 3 रजिस्टर है, यहाँ पर हम एक साइड ये वाला और एक जो यहाँ से यहाँ ट्रैक जा रहा है, इस दोनों ट्रैक के बीच में हम एक ये ट्रिमर जोड़ेंगे। ये ट्रिमर है 103 यानी कि 10K, 10K का हम ट्रिमर यहाँ पे ऐड करेंगे, और उसके बाद देखेंगे कि सप्लाई को कैसे कितना वोल्टेज मिल रहा है कितना नहीं मिल रहा है, और उसको फिर हम इससे सेट करेंगे। देखते हैं, इसको मैं कनेक्ट करता हूं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों इसमें एक यहाँ पे 105 लगाया है वो खराब है, और ये जो ट्रिमर की बात कर रहा था मैं उसको ऐसे कनेक्ट कर लिया है, और जब फिर हम इसको चालू कर रहे हैं, ये चालू किया, फिर भी कंडीशन में थोड़ा सा सुधार हुआ है, बस ये लाइट जल रही है बुझ रही है, और पंखा जो है वो बिल्कुल धीरे धीरे से राउंड कर रहा है, देखिए। और जब इसके वोल्ट को नापते हैं हम कि कितने वोल्ट आ रहे हैं, तो ये 3 वोल्ट आके और चले जा रहे हैं,
3 वोल्ट आके चले जा रहे हैं। इसका मतलब कि अभी भी फीडबैक में हमारे प्रॉब्लम है। तो दोस्तों उसकी क्या प्रॉब्लम है, इसको बंद करते हैं। उसकी प्रॉब्लम है ये दो और जो नीचे रजिस्टर लगी हुई है फीडबैक के लिए, वो अब हमें उसको बदलना पड़ेगा। तो पहले मैं इसको बदलता हूं और फिर आपको डायग्राम की मदद से बताऊंगा कि यहाँ कौन सी क्या रजिस्टर है, तो आप अच्छे से समझेंगे। ठीक है दोस्तों, ओके। तो दोस्तों जैसे कि मैं बोल रहा था आपको कि यहाँ पर एक ट्रिम लगा के हम इसको सेट करेंगे, लेकिन जब दोस्तों यहाँ मैं सेट करने को गया तो काफ़ी जगह कम है इधर आईसी के बाजू में। देखिए ये आईसी के इधर एक पीएफ 405 का खराब था, वो भी लगाया, लेकिन बाकी लगाने के लिए यहाँ का जगह नहीं है और ना ही अंदर आयरन जा पा रहा है। तो अब यहाँ की बजाय मैंने क्या किया, एक छोटा सा अपना फीडबैक बना के इसमें लगाया, जो कि ये वाला है। देखिए ये पीछे से मैंने इसकी ऑक्सिलरी वाइंडिंग उठाई है ट्रांसफार्मर की, इसकी ऑक्सिलरी वाइंडिंग जिसके द्वारा फीडबैक आईसी को जाता है पहली नंबर पिन पे। तो ये पहली नंबर पिन पे इस सर्किट के द्वारा यहाँ से ट्रांसफार्मर से लिया गया सर्किट बना के इस एक नंबर को दिया गया। और सर्किट कैसा क्या बना हुआ है, देखिए 2 रजिस्टर है, एक ट्रिम लगाया गया है। ये ट्रिम जो है वो 10K का है। ये समझाऊंगा मैं डायग्राम की मदद से कि क्यों लगाया है। तो जब हम अब इसको चालू करेंगे, देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ चीजें और हैं, मैं आपको समझाता हूँ। जो चीजें मैं समझाता हूँ, देखिए ये जो आईसी है, मैंने आपको बताया कि एक नंबर पिन पे फीडबैक आता है और वो फीडबैक मैंने एक नया सर्किट बना के इसको दिया है। इसकी 2 नंबर पिन जो 105 भी लगाया मैंने वो है। यहाँ ये 2 नंबर पिन से दोस्तों लगभग 5.09 इतना वोल्ट तक निकलता है, जो मैंने पहले भी बताया आपको 6 वोल्ट के करीब यहाँ से इंटरनली निकलता है, जो कि इस 105 से ग्राउंड करके दिया गया। अब जो ये 4 नंबर है यहाँ पे तो आपका 330 डीसी आता है। तो ये एक बार मैं आपको लाइव इसमें आईसी में नाप के बताता हूँ। दोस्तों अभी मैंने इसको सीरीज में चालू किया है। हालांकि मेरे इस सर्किट लगाने के बाद ये कंप्लीटली सप्लाई तो बन चुकी है। आप यहाँ पे वोल्टेज नाप सकते हैं, 26 वोल्ट के करीब आ रहा है। इसको भी हम कम कर सकते हैं, वो करेंगे। बस आप एक बार यहाँ चेक कर लीजिए। देखिए ये ऊपर से जो पिन है इसकी, ये ड्रेन पिन है, तो यहाँ पे 330 वोल्ट मिलना चाहिए, ये आ रहा है आपका। यहाँ पर जो फीडबैक आता है वो लगभग 0.3 वोल्ट के करीब आना चाहिए, 0.06 है, कोई दिक्कत नहीं है, मिली वोल्ट में रहता है। और जो आपका बाईपास पिन पे मैंने बताया उसको नापिएंगे तो 5.89 लगभग 6 वोल्ट के करीब ये भी आपका आ रहा है। यहाँ पर सब ओके, ये फीडबैक सेक्शन ओके और हमारा सप्लाई भी ओके आ रहा है। ठीक है दोस्तों, अब हमारा ये जो ट्रिमर लगाने का मतलब है उसको मैं बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये जो आपका अभी मीटर में ये 26 वोल्ट आ रहा है, वो यहीं से वायर उठा के इसमें जोड़ा हूँ मीटर के दोनों प्रॉब में, तो ये 26 वोल्ट दिखा रहा है। अब क्या होता है दोस्तों, कभी 30 वोल्ट, कभी 26, कभी 24, कभी 25। हमें जो रिले और फैन को चलाना है उसके लिए तो 24 वोल्ट की जरूरत है। ज्यादा वोल्ट भी नुकसान करते हैं, आईसियां बस्ट हो जाती हैं, आईसियां गर्म होके हीट होके बंद हो जाएंगी। तो क्या किया है, इसके कारण ही हमने ये एक ट्रिमर लगाया है। अब इसको जैसे ही हम सेट करेंगे तो देखिए वोल्टेज डाउन हो रहा है, इसको कम करने से तो हम इसको ज्यादा और कम भी कर सकेंगे आगे के लिए। और कई भाइयों को जैसे नहीं मालूम है कौन सा रजिस्टर लगेगा इसकी जगह, तो आप इस ट्रिमर का यूज कर सकते हैं। ये ट्रिमर लगा के उसके बाद आप कम ज्यादा, जैसे अभी इसको 24 पे सेट कर लेते हैं तो 24 वोल्ट पर्याप्त है।
अब हमारा इसमें फैन भी चलेगा, आगे का काम भी होगा। तो अब इसको फैन को कनेक्ट करते हैं और उसके बाद इसको चालू करके मैं आपको दिखाता हूँ। अभी ये डिस्चार्ज नहीं हुआ है दोस्तों, चार्ज होता है, इसीलिए इसको सावधानी से करना है। अभी ये इसका जैक निकाल दिया है जो हमने मेजर करने के लिए लगाया था, और फैन का इसमें लगा देंगे। अभी हमने फैन लगा दिया है और इसको अब चालू करते हैं। देखिए, तो फैन हमारा चालू हो गया और इधर से डिस्प्ले मीटर वगैरह भी सब आ गए। तो इसमें दिक्कत क्या थी दोस्तों, अभी इसके वोल्ट नाप लेते हैं पहले बाहर से। तो 64 वोल्ट आ रहे हैं, जो कि वेल्डिंग के लिए पर्याप्त है। देखिए, ठीक है दोस्तों। तो अब इसमें जो मेन दिक्कत थी वो क्या थी, यही थी कि इस वेल्डिंग मशीन में जो पावर सप्लाई लगी थी उसका फीडबैक सेक्शन खराब हो गया था, जो कि ट्रांसफार्मर के ऑक्सिलरी वाइंडिंग जो होती है वहां से निकलती है। अब यहां पे लगे थे एसएमडी कंपोनेंट, लेकिन जगह कंजेस्टेड होने के कारण और कुछ रजिस्टर एसएमडी ना होने के कारण हमने ये लगा दिया। ठीक है दोस्तों, तो ये कैसे क्या बनाना है इसका डायग्राम मैं आपको दिखाता हूं। तो देखिए दोस्तों, जो इसका फीडबैक का सेक्शन है, मैं उसका आपको सर्किट दिखाता हूं किस टाइप से आपको बनाना है, अगर आपको लगे तो। देखिए, ये जो डायग्राम है ये इस पूरी मशीन का डायग्राम है, एसएमडी वाली का। कहाँ क्या कंपोनेंट लगा है सब इसमें है। अभी हमको देखना है इसमें, ये देखिए सेम वैसे ही मशीन है एसएमडी में। अभी इसका देखना है हमें, ये एलेन के 626 लगी है, यहाँ पे सोर्स है, 105 ग्राउंड, एक फीडबैक। ये है आपका फीडबैक का सेक्शन। आप देखिए ऑक्सिलरी वाइंडिंग से यहाँ से 1, 2 और 3 रजिस्टर आ रही हैं, जिसकी जगह हमने एक ट्रिमर और 2 रजिस्टर का यूज किया है। और उसके बाद आपका ये फीडबैक में जा रहा है, ताकि हमारी 24 वोल्ट और 15 वोल्ट की सप्लाई कंप्लीट हो रही है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से क्या हुआ कि इस सप्लाई में सिर्फ और सिर्फ फीडबैक का सेक्शन दिक्कत कर रहा था। और फीडबैक का मतलब क्या होता है कि जितना हमें चाहिए उतना इस सप्लाई से हम लें। तो वैसे ही दोस्तों, हम भी इतने सारे वीडियो बनाते हैं आपके लिए, तो हमें भी आपसे एक फीडबैक की ज़रूरत रहती है, ताकि हम आगे और अच्छा काम कर सकें। या आपको जिस टॉपिक में प्रॉब्लम्स जाती है वो कमेंट में लिखिए। जिसके ज़्यादा जितने कमेंट होंगे जिस टॉपिक पे हम आगे उसी पे वीडियो बनाएंगे। क्योंकि हम दोस्तों ज़्यादा वीडियो नहीं बनाते हैं, वीडियो हम डालते हैं कुछ कुछ करके, नॉर्मली जो अलग टाइप के रहते हैं। बाकी किसी को अगर अलग से किसी टॉपिक पे वीडियो बनवाना है तो आप कमेंट में लिखिए, हम बनाएंगे। और फीडबैक हमें हमेशा ज़रूर देते रहिए। बाकी हमारे यहाँ इस मशीन की और 3 कार्ड वाले मशीन की ट्रेनिंग भी कराई जाती है। अगर किसी को ट्रेनिंग करनी है तो डिस्क्रिप्शन में हमारे नंबर दिए गए हैं। अगर किसी को स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत पड़ती है तो छोटे से लेके छोटे से बड़ा हमारे पास स्पेयर पार्ट्स रहता है पूरा। अगर किसी को भी स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत पड़े तो वो हमसे ऑनलाइन, हमारा डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, मंगवा सकता है। ओके दोस्तों, वीडियो कैसा लगा लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। ओके।